हेलो गाइस, वेलकम टू सर्किट इफेक्ट। तो चलिए फ्रेंड, आज का जो हमारा वीडियो होम थिएटर रिपेयरिंग का, और ये है फिलिप्स का होम थिएटर। इसमें बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम है कि बेस जो है कभी कभी आ जा रही है, कभी कभी छोड़ दे रही है, आवाज़ भी कभी कभी बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल प्रॉब्लम कर रही है। इसमें वॉल्यूम का भी प्रॉब्लम है, लेकिन वॉल्यूम का कोई खास प्रॉब्लम इसमें मुझे नहीं दिखा। जितना मैं एडजस्ट कर दे रहा हूँ उसके बाद ये ऑटोमेटिक वॉल्यूम है, उसके बाद ये काम करना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर चेक करके आपको दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है। यहाँ पे ऑन कर दिया, ब्लूटूथ दिखाता है आपको चालू करके। तो देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम करेगी कुछ, आपको दिखाते हैं खोल के। तो यहाँ पे जो है आवाज़ सही से नहीं आ रही है ब्लूटूथ से कनेक्ट करके बजाने से। तो यहाँ पे क्या होती है, कभी बेस भरभराने लगती है, कभी आवाज़ छोड़ देती है, और कभी कुछ भी प्रॉब्लम होने लगती है यहाँ पे वॉल्यूम देने के बाद भी। तो ऐसा प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ पर वॉल्यूम 27-28 मैंने फुल करके रखा, फिर भी ऐसा प्रॉब्लम हो रही है फ्रेंड। तो चलिए इसको करते हैं ओपन, और इस प्रॉब्लम को इजीली कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि इसको बोर्ड का ही प्रॉब्लम है, इसमें कोई आईसी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए यहाँ पे आईसी के ऊपर हाथ रखेंगे तो आईसी में कोई आवाज़ आ रही है। तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है कि बेस में ऐसा कोई प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ पे प्रॉब्लम बहुत ही क्रिटिकल है। तो चलिए यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, इस पूरा मदरबोर्ड का ही प्रॉब्लम है मुझे लग रही है। लेकिन यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ईजिली आज मैं सॉल्व करके दिखाएंगे फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, इस वीडियो पर बने रहिए, पूरा वीडियो को देखिएगा तभी आप समझ पाइएगा फ्रेंड। तो चलिए आपको मैं चेक करके दिखाते हैं और इसको बना के दिखाते हैं। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे हमारा जो है आपको 2 आईसी दिख रही होगी छोटी छोटी 4558 नंबर करके, उसको भी मैंने चेंज करके देखा। देखिए यहाँ पे बेस का आ रही है, तो यहाँ पे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम है, देखिए एक और भी चेक करके मैं दिखा रहा हूँ, भरभराने लग रही है कुछ इस तरीके से। जो प्रॉब्लम आई मैं आपके साथ शेयर किया हूँ फ्रेंड। अब इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे आज इस वीडियो में पूरी डिटेल में इसको कनेक्शन करके आपको पूरा दिखाएंगे। और बहुत ही मेहनत लगा इस वीडियो को बनाने में, और बहुत ही मेहनत लगा इस होम थिएटर को रिपेयरिंग करने में। कम ही चांस था कि इस होम थिएटर को मैं रिपेयर कर पाता। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया यहाँ पे हीटिंग करके आईसी उसी खोलने में। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे न्यू आईसी इंस्टॉल करने के बाद भी हमारा जो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ फ्रेंड। आईसी खोलने के बाद भरभराहट आपका आवाज़ जो है कम हो जाएगी, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी फ्रेंड। तो ये दोनों आईसी को यहाँ पे खोल के हटा देना पूरी तरीके से। तो ये है इसकी प्रॉब्लम। तो चलिए फ्रेंड, इस आईसी को हटाते हैं, पहला आईसी को। उसके बाद आपको दिखाते हैं बेस कहाँ से लाएंगे इस होम थिएटर में। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत आती है होम थिएटर में तो आप हमसे व्हाट्सएप चैट करके होम थिएटर को रिपेयर कर पाएंगे फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं आपको दिखाते हैं कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन हुआ और कैसे इस प्रॉब्लम को मैंने सॉल्व किया। आईसी खोलने के बाद आपका जो है भरभराहट की आवाज़ ख़त्म हो जाती है, और जो है नॉर्मल आवाज़ आएगी गाना पे प्ले करने पर, जो कि आवाज़ अभी आ रही है। अब चलिए फ्रेंड, यहाँ पे जो है हम एक वायर को लेंगे और यहाँ पे कनेक्ट करके देखेंगे। तो चलिए यहाँ पे एक तो कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं, जहाँ से आपका जो है बेस पावरफुल बन जाएगी। तो यहाँ पे आईसी का ये रेजिस्टेंस के बगल में आपको दिखाते हैं कनेक्ट करके। जहाँ पे हाथ रखेंगे सनसनाहट की आवाज़ आने लगेगी, वहाँ पे ही कनेक्ट करना है। तो चलिए मैं आपको दिखाते हैं कनेक्ट करके, साफ साफ पूरा दिख रहा है वीडियो में। ये रेजिस्टेंस के बगल में यहाँ पे आवाज़ आ रही है, देख रहे हैं फ्रेंड। तो यहीं पे हमको कनेक्ट करना है एक ठो, और एक और यहीं बगल में एक ठो पीएफ है छोटा सा, वो येलो कलर का, ऑरेंज कलर का भी होगा, तो उसमें कनेक्ट करनी है। चलिए मैं आपको दिखाते हैं यहाँ पे इसमें किसी एक में कनेक्ट करके दिखना है कि इसमें बेस हमको ज़्यादा बन रही है। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। देखिए बेस पूरी बनने लगी है, और आपको दिखाते हैं, देखिए। और यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे, आपको जो है बेस पूरा क्लियर और पूरा अच्छा से बेस बनने लगी फ्रेंड। ऐसा कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होने वाली। लेकिन मैं भी अचंभा है, ऐसे काम कर गया, लेकिन हैकिंग ट्रिक है, कोशिश किया मैं और बन गया। तो आपका भी ऐसा फिलिप्स वाला होम थिएटर है तो इस प्रॉब्लम को इजीली आप, ऐसा प्रॉब्लम हुआ है तो सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे वॉल्यूम को बढ़ा के दिखाते हैं, और बाहर के स्पीकर के भी आवाज़ के प्रॉब्लम उसको भी मैं सॉल्व करके दिखाएंगे।
तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे ये तो हो गया बेस की आवाज़, लेकिन बाहर की आवाज़ का भी प्रॉब्लम है, जो कि आवाज़ सही से नहीं आ रही। तो यहाँ पे क्या करेंगे उसके लिए भी आगे वीडियो में बने रहिए, तब जाके इस प्रॉब्लम को इजीली आप सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, ये वीडियो कैसा लग रहा है लाइक एंड कमेंट, और जो चैनल पे न्यू है फ्रेंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप देख पाएंगे। इससे इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पे मिलती रहती है फ्रेंड। तो चलिए यहाँ पे आईसी को रिमूव करते हैं फ्रेंड। एक क्या और आईसी है, इसको भी हटा देंगे, ताकि तब जाके आपका जो है बाहर के स्पीकर की आवाज़ साफ आने लगेगी। तो चलिए इसको रिमूव कर देते हैं, और आपको फिर से मैं चेक करके दिखाते हैं, इस प्रॉब्लम का सलूशन हो जाती है। यहाँ पे कोई भी आईसी नहीं लगानी है, कुछ भी यहाँ पे कनेक्शन भी नहीं करनी है, और सेम जैसा है वैसा रहने देनी है। आपका जो है ओरिजिनल साउंड मिल जाएगा। हाँ, थोड़ा बहुत तो प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन ऐसा कोई प्रॉब्लम मुझे देखने को नहीं मिला, और पार्टी की तरफ से भी कोई शिकायत अभी तक नहीं आई है।